अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं इकराम और आप देख रहे हैं इकराम टेक्निकल सॉल्यूशन। अगर आपके सिलाई मशीन के फुट पेडल में कोई मसला है तो उसे आप कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले इसकी प्रॉब्लम चेक करते हैं। इसमें देखते हैं कि इसमें करंट आ रहा है या नहीं। सबसे पहले हम इसको प्लग में लगाते हैं। पहले देखते हैं कि इसमें करंट आ रहा है या नहीं। अभी इसको उल्टा करके चेक करते हैं। देखिए इसमें करंट आ रहा है, अभी इसमें नहीं होगा, यानी तार इसका सही है, करंट आ रहा है सही। अभी इसको यहाँ चेक करते हैं। अब इसको यहाँ चेक करते हैं। काम नहीं कर रहा। अभी इसको अंदर से खोल के देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। इसमें कोई स्क्रू नहीं लगा हुआ है। इसको चेक करते हैं। दी तो नहीं, तार भी लगा हुआ है, सही है। देखो यहाँ देखिए, इसमें थोड़ा सा स्पेस नज़र आ रहा होगा आपको। यहाँ देखिए इसमें थोड़ा सा स्पेस है। देखिए मैं टेस्टर से अभी चेक करता हूँ उसको। देखिए इसमें करंट आ रहा है। ओके, यानी इस तार में करंट आ रहा है और इसमें नहीं जा रहा है, यहाँ टच नहीं हो रहा है। देखिए अब पहले इसका स्विच निकालते हैं। ये देखें ये ढीला है। अब इसको खोलते हैं। इसको यहाँ से टाइट करते हैं। ये देखें लूज़ है। इसको यहाँ से पकड़ते हैं और यहाँ से टाइट कर देते हैं। इसको यहाँ से पकड़ते हैं और इधर से इसको टाइट कर देते हैं। देखो इसमें अभी देखिए, इसको इसी सीटिंग से आपने इसको रखना है। इसके बाद इसे वापस टाइट करते हैं। यहाँ से पकड़ के इसको इसे फुल टाइट करना है।
अभी इसको देखें, टच हो रहा है, देखिए। अभी मैं इसको स्विच लगाता हूँ। यहाँ देखिए, अभी इसको फिट करते हैं। ये गत्ता अपनी एहतियात के लिए रखना है। ये पतरी वाली साइड इस पे लगा देंगे। ये देखिए, 2 जगह बनी हुई है इसकी। और ये देख, ऐसे प्रेस करके ये टाइट हो जाएगा। कर दें। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को। अल्लाह हाफिज़।